धूप में एक अमरूद का पेड़ सूख रहा था। तेज गर्मी से उसमें आग लगने लगी। एक बड़ा तोता आया और पेड़ को बचाने के लिए बार बार पानी लाने लगा। पेड़ फिर से हरा भरा हो गया। अमरूद लगने लगे। तोता वहीं घोंसला बनाकर रहने लगा। तोते ने घोंसले में कई अंडे दिए। सब कुछ अच्छा चल रहा था। अचानक उसी पटरी पर एक तेज ट्रेन आई और पेड़ से टकरा गई। पेड़ टूट गया, घोंसला गिरा और अंडे भी बिखर गए। तोता रोने लगा। अगले दिन वहीं एक नया अमरूद का पौधा उगाया और उसमें फल भी लगने लगे। पेड़ वापस आ गया था, लेकिन अंडे नहीं। तोता अब भी चुपचाप रोता रहा।